दोस्तों नमस्कार। आज की कविता जिसे मैं पढ़ने जा रहा हूँ उसके कवि हैं पांडे सुरेंद्र प्रसाद जी। उनके कथनानुसार ये कविता उन्होंने भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जो राजनीतिक होने के साथ साथ एक बहुत अच्छे कवि भी थे कि उनकी एक कविता से प्रेरित होकर लिखी है। अटल बिहारी वाजपेयी आप जानते हैं कि अपने निर्णयों पर अटल रहते थे। निर्णय ले लिया तो उससे फिर टस से मस नहीं हुआ करते थे और उनके निर्णय हमेशा देश की अच्छाई के लिए, देश की प्रगति के लिए होते थे। आप जानते हैं कि परमाणु टेस्ट भारत में उन्होंने अमेरिकी विरोध के बावजूद करके दिखाया। खैर आइए इस कविता पर चलते हैं। गीत नए क्यों गाऊं। पांडे सुरेंद्र प्रसाद जी लिखते हैं, ईंट नहीं पर्वत हूँ, कूप नहीं सागर हूँ। ईंट नहीं पर्वत हूँ मतलब यह है कि मैं इतना छोटी मोटी ईंट नहीं जिसको उठा के इधर उधर फेंक दिया जाए। मैं पर्वत हूँ जिसको कोई हिला तक नहीं सकता। कूप नहीं, मैं कुआं नहीं हूँ छोटा सा। सागर हूँ, अथाह सागर हूँ, उसको हिलाना बड़ा मुश्किल है। गीत नए क्यों गाऊं, राग मेरे सच्चे हैं। इसका मतलब ये है कि जो निर्णय मैंने लिया है वो सच्चे निर्णय हैं, देशभक्ति के लिए हैं, लोगों के हित के लिए हैं। तो गीत नए क्यों गाऊं दूसरों के कहने पर। अश्व नहीं सूरज हूँ, मैं अंधेरा नहीं हूँ, रोशनी हूँ। शिष्य नहीं शिक्षक हूँ। गीत वही गाऊंगा, राग नहीं बदलूंगा। फिर वही बात, अटलता का प्रतीक है। सोच कर चुना है पथ, अवसर नहीं पूजा है। सोच कर चुना है पथ, ये निर्णय जो लिया है इस पथ पर चलने का, सोच समझ कर लिया है। मौके की ओट नहीं ली है, अवसर को नहीं पूजा है। राजनीति रचता हूँ, नीति नहीं बदलूंगा। क्योंकि मेरी राजनीति देश हित के लिए है, मानव हित के लिए है। नीति नहीं बदलूंगा। ईंट नहीं पर्वत हूँ और राग मेरे सच्चे हैं। आगे लिखते हैं, काल चक्र परखा है, परख मेरी गहरी है। अब समय का चक्र जो है वो कहते हैं मैंने अच्छी तरह परखा है। मैं समय को भी जानता हूँ और मानव जाति को भी जानता हूँ और परख मेरी गहरी है। जो भी मैंने एक्सपीरियंस किया है और जिस नतीजे पर मैं पहुंचा हूं वो निर्णय मेरा अटल है। सत्य से परे होकर खेल नहीं खेलूंगा। सच्चाई को छोड़कर मैं कोई और खेल नहीं खेलूंगा, दूसरों को खुश करने के लिए या फिर इलेक्शन जीतने के लिए नहीं। काल चक्र परखा है, परख मेरी गहरी है। सत्य से परे होकर खेल नहीं खेलूंगा। और अंत में लिखते हैं, देश हित के विरुद्ध राग नहीं छेड़ूंगा। इस एक पंक्ति में इस सारी कविता का सारांश भरा हुआ है। देश हित के विरुद्ध राग नहीं छेड़ूंगा। गीत मेरे सच्चे हैं, गीत नहीं बदलूंगा। इन्होंने देश भक्ति दर्शाई है, उसका प्रतिबिंब नहीं, उसकी छवि नहीं है। हिंट नहीं दिया है, सीधे लफ्ज़ों में कहा है, देश हित के विरुद्ध राग नहीं छेड़ूंगा।
गीत मेरे सच्चे हैं, गीत नहीं बदलूँगा। किसी और की धुन पर मैं गाने को तैयार नहीं। सत्य से परे होकर खेल नहीं खेलूँगा। गीत वही गाऊँगा, राग नहीं बदलूँगा। गीत नए क्यों गाऊँ, राग मेरे सच्चे हैं। गीत मेरे सच्चे हैं, गीत नए क्यों गाऊँ, गीत नए क्यों गाऊँ। तो दोस्तों खुश रहें, खुशहाल रहें, एंड स्टे सेफ।